कुछ लोगों का मानना है कि जब हाथी मरने के करीब होता है तो वह खुद एक खास जगह की तरफ चला जाता है, ऐसी जगह जहां सिर्फ हाथियों की हड्डियां मिलती हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है, चलिए जानते हैं। हाथी केवल आकार में बड़ा नहीं होता, बल्कि भावनाओं और समझदारी के मामले में भी दुनिया के सबसे समझदार जानवरों में गिना जाता है। यह अपने परिवार के प्रति वफादार होता है और मरे हुए साथियों को याद रखने वाला जानवर भी माना जाता है। वैज्ञानिकों ने देखा है कि जब कोई हाथी अपने मरे हुए साथी की लाश के पास पहुंचता है तो वह उसे सूंड से छूता है, सूंघता है और कई बार चुपचाप देर तक उसके पास खड़ा रहता है, जैसे कि वह शोक मना रहा हो। इसीलिए कुछ लोग यह भी मानते हैं कि हाथी मरने के लिए किसी खास जगह पर जाता है। असल में जब हाथी बूढ़े या बीमार हो जाते हैं तो वे खाने और पानी की तलाश में ऐसी जगहों पर चले जाते हैं जहां वे अकेले हो जाते हैं, और जब उनकी मौत हो जाती है तो उन्हीं इलाकों में कई हाथियों की लाशें पाई जाती हैं, जिन्हें लोग हाथी का कब्रिस्तान समझते हैं।